अच्छा लगा हो, और अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। और गाइस जो नए व्यूअर हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना, और जो भाई लोगों को सिनेमैटिक ब्लॉग अच्छे लगते हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने छोटा भाई समझकर सपोर्ट बनाए रखें। तो गाइस ऐसे सिनेमैटिक ब्लॉग और लाने वाला हूँ गाइस मैं, क्योंकि गाइस अभी मैंने तो ये फर्स्ट सीरीज़ है मेरी, और अभी सेकंड थर्ड करके 2-3 पार्ट में और बनाऊंगा सिनेमैटिक ब्लॉग, क्योंकि ज़्यादा लंबी नहीं हो करके इसलिए। और ये मिनी ब्लॉग है गाइस, तो प्लीज़ सपोर्ट बनाए रखना, और पसंद आ रही हो तो ब्लॉग प्लीज़ कमेंट करना मुझे। तो मिलते हैं गाइस आपको ऐसे सिनेमैटिक ब्लॉगों में, तब तक के लिए गाइस।